अबू बकर सा मैं रफ़ीक़े सफ़र हूँ, न उस्मान हैदर ग़ुलामे उमर हूँ, न तल्हा न हम्ज़ा सईद व साद हूँ, अनस जैसा ख़ादिम न खालिद असद हूँ, न मैं इब्ने औफ़ व ज़ुबैर व उबैदा, न मैं बूदो जाना मुआज़ व क़तादा, न अरक़म न अख़नस बिलाल और यहया, न मिस्ले यसार और यासिर न यअला। मैं इन सब के कदमों के ज़र्रों का ज़र्रा, मगर ए नबी आपका हूँ मैं शैदा।